दोस्तों, आज हमारे पास मारुति की एस्प्रेसो गाड़ी आई है। इसमें कुछ प्रॉब्लम है। अभी मैं गाड़ी स्टार्ट करता हूँ। कहकर दर्द भी छुपाते हैं। ये MIL लाइट जल रहा है और गाड़ी में नॉकिंग भी है। मनपसंद कपड़ों से, सपनों से कुछ देर पहले ये स्टार्टिंग में भी ब्लिंक कर रहा था, लेकिन अभी ठीक है, एक जगह स्थिर है। अब इसे डायग्नोस करते हैं। इसमें सिलेंडर 1 मिस डिटेक्टेड आ रहा है। अब इसे चेक करते हैं आगे से। यहाँ पे इसका इग्नाइटर कॉइल का तार काटा हुआ है। अच्छा चूहा काटा ना। अब इसे रिपेयर करते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। बढ़िया तरीक़ा से रिपेयर कर दिया। और कहीं नहीं काटा चूहा? नहीं, और तो कहीं नज़र नहीं आ रहा है। बाकी चेक करते हैं, एक बार और स्कैन करेंगे। अब इसे क्लियर करते हैं। लाइट चला गया, लाइट चला गया और पूरी तरह पिकअप भी आ गया, क्लियर भी हो गया। हाँ, चूहा तार काटा इसे गड़बड़ाया। सही हो गया। हाँ, सब कुछ सही हो गया। अब एक मरतबा इसको ट्रायल करते हैं।